guys. So आज पहला बीच डे ऑफ द ईयर एंड वी आर वेरी एक्साइटेड और हम अभी स्विमिंग करके आए हैं। बहुत परफेक्ट मौसम था, हवा भी चल रही है और मज़े की धूप है और बहुत रश लगा हुआ है। बहुत ज़्यादा रश है। एक्चुअली वी डिडंट अकाउंट फॉर दिस कि आज सैटरडे भी है और ऑल्सो पीक सीजन है, सो आई मीन दिस वाज एक्सपेक्टेड। और हमारे घर के साथ जो बीच वाला एरिया लगता है ना, इट्स एक्चुअली इन फ्रंट ऑफ अ वेरी बिग होटल। ऑल्दो हमारा टावल बहुत पीछे है पानी से, लेकिन पानी के अंदर आप एक दफ़ा चले जाओ तो आपकी जगह आराम से बन जाती है। Exactly. हमारे अराउंड चिड़िया क्यों उड़ रही है? पता नहीं, बहुत ज़्यादा है। स्विमिंग इज़ डन, नाउ वी आर एब्सोल्युटली स्टार्विंग। हम लोग जा रहे हैं अपनी वन ऑफ द फेवरेट प्लेसेस, फूड इन बॉक्स, खाना खाने के लिए। यहाँ पे कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि ये एक चीज़ कमाल मिलती है, बट इट्स जस्ट के उसके अंदर हर चीज़ बहुत अच्छी मिलती है। तो इट्स अ सेफ प्लेस, तो इट्स आवर गो टू प्लेस। तो अब हम खाना खाने जा रहे हैं। Although मैंने लास्ट टाइम अभी कुछ अर्से पहले वहाँ से पास्ता खाया, इट वाज नॉट गुड। It wasn't good? No. Then why we going? नहीं, पास्ता नहीं खाना ना, मुझे पता है क्या खाना है इसलिए। Okay, हमें पता नहीं क्या खाना। Cajun chicken, और हम लोगों ने एक्चुअली लेस फॉर द चिकन एंड मोर फॉर दीज रियली गुड डिप्स मंगवाया है। दिस इज आई थिंक स्वीट चिली एंड ये आई डोंट नो मस्टर्ड रंच टाइप कोई चीज़ है जो कि बहुत मज़ेदार है। मैंने ऑर्डर किया है चाइनीज़ स्टाइल चिकन और मानूर ने ऑर्डर किया है what have you ordered? This is cheddar sauce tenderloin basically. Oh. But this cheddar sauce is actually spicy. इसके अंदर jalapenos भी हैं. Oh. It's really good. Still at the beach, enjoying the golden hour. मानूर आइसक्रीम लेने के लिए गई हुई है और ये देखें मानूर की जगह किसने ले लिया। एक्सक्यूज़ मी, यहाँ मानूर बैठी हुई है, आपने उठना नहीं यहाँ से? क्यों? इतना बड़ा क्राउड था वहाँ पे, कोई रशियन फ्रेंड्स आए हुए थे। हाँ। तो दे ऑल ऑर्डर्ड आइसक्रीम, तो उन सबके साथ उसने वो पूरा किया था शो वन बाय वन, एंड देन ही काउंटेड ऑल ऑफ देम 1 2 3 4 5 6 पता नहीं कितने, आई थिंक 7 या 8 थे। सबके शोज देख रही थी और वो भी मुझे देखे जा रहा है, बेचारा कब से वेट कर रही है। एंड देन विद मी ही वाज लाइक जल्दी जल्दी उसने बस निकाल के मुझे दिया है। आई होप द आइसक्रीम इज गुड। इट्स रियली गुड। क्या क्या है? वनीला एंड Yeah, and I asked him to put extra chocolate sauce. vanilla and chocolate, really? It's just not vanilla, it's actually cream. This is Turkish. Dondurma. Oh, चल है।